BTS News Managing Director Mohammed Taufik. కార్బన్ సోదర సోదరిమణులు, పాత్రికే మిత్రులు, పెద్ద సంఖ్యలో వచ్చినటువంటి నా అక్క చెల్లెలు, చాలా సంతోషం. ఈరోజు కార్బన్లో భారతీయ జనతా పార్టీలో చేరడానికి అన్ని పార్టీల నాయకులు ఈరోజు ముందుకు వస్తూ ఉన్నారు. ఇంతకుముందు అమర్ సింగ్ గారు, రామచంద్ర గారు ఇద్దరు కూడా వారు చాలా విషయాలు వారి ముందు పెట్టారు. అమర్ సింగ్ గారు గత ఎన్నికల్లో కార్వాన్ అసెంబ్లీ పోటీ చేసి గెలుస్తారనేటువంటి సంపూర్ణ విశ్వాసం మాకు ఉండేది. నిన్న 3 పర్యాయాలు స్వర్గీయ భద్ర పాలెడ్డి గారు శాసనసభ్యులుగా కార్వాన్ ఎన్నదీ సేవలు చేసి వారు అందరికీ ఆఫర్ పాజిటివ్గా ఉండి ఎప్పుడైతే మంత్రి స్టేట్లోకి కార్బన్ వెళ్ళిందో కార్బన్ ఉన్నటువంటి అన్ని వర్గాల ప్రజలు పేదవాళ్ళు ముఖ్యంగా ఈ మంత్రి స్టేట్ ఆగడాలకు దౌర్జన్యాలు దాష్టికాలకు తట్టుకోలేక వాళ్ళ అవినీతి లంచమండితనము పేద ప్రజల యొక్క రక్తం పీల్చి ఏ రకంగా వారు కోట్లకు పడగలుగుతున్నారో మజ్లిస్ పార్టీ నాయకులు గమనించారు. అందుకే వారు కోరుకున్నారు అమర్ సింగ్ గారిని గెలిపిస్తామని. అందరూ కూడా కుల మతాలకు అధికంగా కార్బన్ ప్రజలు మరి ఆ రోజు అందరిగా నిలబడితే టీఆర్ఎస్ పార్టీ కేసీఆర్ గారు తెలంగాణ అంశాన్ని రెచ్చగొట్టి తెలంగాణ సెంటిమెంట్తో చంద్రబాబు నాయుడు గారిని పూర్తిగా చూపించి వచ్చిన తెలంగాణ ఎత్తుకుపోవడానికి చంద్రబాబు వస్తున్నాడు పార్టీతో కలిసి ఆ రోజు పోటీ చేస్తే ప్రజలు తెలంగాణ కోసం పోటీ చేసి వాస్తవంగా నైతికంగా అమర్చి చేశారు. కానీ నాకు నమ్మకం ఉంది అసెంబ్లీ ఎన్నికలు ఎప్పుడు కార్మాలు వచ్చినా ఖచ్చితంగా గెలవబోయే సీటు భారతీయ జనతా పార్టీ కార్మంలో బీజేపీ గెలవడం కాదు. మరి పూర్వ ఉమీద్ కడతాం జిస్తా అమర్ సింగ్ తినే భారతీయ జనతా పార్టీ మీ షామిల్ హోనే కావాలి. గరీబో కే డిఫర్ కే ఖాస్ కర్ మా బహినో కే కిస్ తర దిన్ రాత్ మెహనత్ కర్ రహే మేము పూరా ఉమీద్ అందరు ఆనే వాళ్ళ చునావ్ మే జరూర్ అమర్ సింగ్ కో హమ్ జై ఖాదే జరూర్ హమ్ దేఖేంగే యే తో హమారా పూరా విశ్వాస్ హై భరోసా హై. ఒకవైపు నరేంద్ర మోడీ ప్రభుత్వం చూస్తున్నాం కేంద్రంలో ఏ రకంగా సబ్కా సాత్ సబ్కా విశ్వాస్ మరి సబ్కా వికాస్ ఆ ఆలోచనతో పేదలకు అండగా నిలబడుతున్న వ్యక్తి. పేద వర్గాలు ఎక్కడ ఉంటే పేదల సంక్షేమం, వారు తీసుకున్నటువంటి అభివృద్ధి కార్యక్రమాలు, వారు తీసుకున్న నిర్ణయాలు ఇవాళ ప్రజలను ప్రభావితం చేస్తూ ఉన్నాయి. 70 సంవత్సరాలు రావణ రాష్ట్రంలో అగ్నిగుండంగా ఉన్నటువంటి జమ్మూ కాశ్మీర్ సమస్యను రెండవసారి అధికారులకు వచ్చిన తర్వాత 70 రోజులు లక్ష్మణ్ దిగే నేతృత్వం మే భారతీయ జనతా పార్టీకి సర్కార్ తెలంగాణ మే బడానే జా రహే బే ఆపో బతా రహా హూ భాయో. నరేంద్ర మోదీ జీ జో హమారే దేశ్ కే ప్రధానమంత్రి జీ హే, అమిత్ షా జీ హే జో హమారే దేశ్ కే హోమ్ మినిస్టర్ జీ హే, సారే కే సారే నరేంద్ర మోదీ జీ కే నేతృత్వ మే सारे मेरे मुस्लिम भाइयों बहना उनकी ओर पलट के देख रहे हैं. मुस्लिम बहना तो उनकी ओर इसलिए पलट के देख रहे हैं कि हमारा अस्तित्व जो हमारे यहाँ के निजाम के यहाँ के रजाकारों ने इनकी सदारत में तेलंगाना में हम फिर से हमारे मुस्लिम बहनों को एक नई जिंदगी नई पेशकश देने के वास्ते लक्ष्मण जी के नेतृत्व में सिटी प्रेसिडेंट जी के नेतृत्व में हम आपके साथ खड़े हुए हैं. बल्कि मैं आपको बता रहा हूँ भाइयों, हम जब पार्लियामेंट होता है हिंदुस्तान का पार्लियामेंट होता है तो पूरी दुनिया देखती है कि हिंदुस्तान के अंदर क्या हो रहा है. और ये रजाकार पार्टी हमारे मुस्लिम बहनों को खरीदते हम मुस्लिम राष्ट्र के अंदर महमाना एक से
अंदर महिलाओं को है ना खरीदा जाता है, उनका परमानेंट रखा जाता है, बोलते वो बोलता है कितने शर्म की बात है, ये आप सब सुनने की बात है बोल के बोल रहा हूँ। और वही मुस्लिम महिलाओं को हम हमारी माँ हमारी बहन समझ कर हम उनको एक नया नेतृत्व देने जा रहे हैं मोदी जी के नेतृत्व में, बोल के बस अमित शाह जी के नेतृत्व में। भाइयों कारवान असेंबली, कारवान असेंबली में जो मुख्यमंत्री जी है वो कुछ कुछ करके, वरना कारवान में लास्ट टाइम ही हम जीत गए थे, और आने वाले टाइम में हम है ना यहाँ से सारे के सारे कॉरपोरेशन जीत के लक्ष्मण जी और सिटी प्रेसिडेंट जी के है ना हाथ में देंगे, बोलकर मैं आपको बता रहा हूँ। ये नेतृत्व काई के लिए, क्योंकि आप सबको सिटी प्रेसिडेंट जी को हमारे स्टेट के अध्यक्ष को सारी जनता पलट के देख रही है कि हमारे पास जो हिंदुस्तान में करप्शन होता था, हिंदुस्तान में जो गरीबों को जो जुल्म होता था वो तेलंगाना में भी होता था और आज भी हो रहा है। आप सब देख रहे हैं कि किसी भी ऑफिस में आप चले जाओ करप्शन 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 से हटके कुछ भी नहीं है, किसी की कुछ भी नहीं चल रही, सिर्फ करप्शन की चल रही है। जिस दिन लक्ष्मण जी के नेतृत्व में तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएंगी तो ये सारा का सारा पहले करप्शन खत्म हो जाएगा बोल के मैं आपको बता रहा हूँ भाइयों। और गरीब स्टेट है, यहाँ पर बहुत सारी गरीबी है, वो गरीबी को लक्ष्मण जी के नेतृत्व में मोदी जी अमित शाह जी के नेतृत्व में हम लक्ष्मण जी से लड़के कारवान असेंबली के लिए है ना हम ज्यादा से ज्यादा काम करके बताएंगे बोल के आपको बता रहा हूँ। ये आप सब देख रहे हैं, हमने कभी किसी को नेतृत्व में है ना या जो पैसे लेके दूसरे पाचा लेके आते वैसा हम कभी नहीं, ये सारा का सारा सलाब जो है वो सिर्फ लक्ष्मण जी और सिटी प्रेसिडेंसी के अध्यक्ष को पलट देखने के लिए, उनका नेतृत्व देखने के लिए, उनसे एक आश रखा हुआ है कि ये आश कि आने वाले समय में कारवान में भारतीय जनता पार्टी का जो MLA बनेगा वो MLA से वो उससे जो आशाएं हैं वो आशाओं को लक्ष्मण जी के सामने उनके नेतृत्व में वो देखने के बाद यहाँ खड़े हुए हैं बोल के मैं आपको बता रहा हूँ। आपके अपने बस्तियों में आपके अपने गलियों में आके आपका नेतृत्व आपका क्या आपको क्या है आपको तकलीफ क्या है पूछने के लिए। हमारी भारतीय जनता पार्टी अभी ये गणेश चतुर्थी के बाद में आपके गली गली में आएगी, हर घर के पास आएगी, अपना दरवाजा खटा के आपके पूरे खटखटा के आपके सामना करने के बाद से लक्ष्मण जी के नेतृत्व में हमें कार्यकर्ता की हैसियत से सारे के सारे आप लोगों के काम करने का हम आपसे है ना वचन देते हैं बोल के मैं आपको बता रहा हूँ। ये समझ लिए, अभी बहुत सारे लोग आपके यहाँ पे बैठे हुए हैं, आपको बहुत सारे लोग बोलना है। फिर एक बार मैं तेलुगु देशम कांग्रेस पार्टी या CPI और बहुत सारे TRS के बहुत सारे बड़े बड़े नेता यहाँ मिलने के लिए तैयार है और उनके लिए फिर एक बार हम ना अच्छी मीटिंग रखेंगे। मगर अभी जो कांग्रेस पार्टी से यहाँ अभी सबसे ज़्यादा टोटल कारवान में जितने भी तेलुगु देशम के पूरे लोग थे उनका जो पूरा एक नेतृत्व था वो सारा का सारा लक्ष्मण जी की अध्यक्षता में आज वो सारे के सारे यहाँ भारतीय जनता पार्टी में जॉइन हो गए हैं। और वैसे ही मेरे मुस्लिम बहने और मुस्लिम भाई भी यहाँ पे जो CPI में थे जो मंजिल में थे सारे वो सारे के सारे मंजिल से और CPI से भी है ना लक्ष्मण जी के नेतृत्व में रामचंद्र जी के नेतृत्व में यहाँ भारतीय जनता पार्टी में आज वो लोग अपना अपने यहाँ पर है ना शरीक हो रहे हैं। मैं आपको बता आप सभी को भारतीय जनता पार्टी आप सबने ये पूछा क्वेश्चन किया कि भारतीय जनता पार्टी में हम जब भारतीय पार्टी में शरीक होंगे तो हमारा सम्मान क्या है बोलिए ये पूछे। देखिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर जितने भी लोग जो पार्टी में ज्वाइन हो रहे हैं सभी के सभी को हम है ना यहाँ पर स्टेट प्रेसिडेंट जी के नेतृत्व में उनको हम ये लिस्ट दे रहे हैं और ये लिस्ट आपको है ना एक आइडेंटिटी है आपको भारतीय जनता पार्टी में आपको भारतीय जनता पार्टी का परिवार बना रहे हैं हम आज से बोल के आपको मैं बता रहा हूँ। और ये आपको जो भी कार्यक्रम होगा सिटी में बोली दिए कारवान में बोली दिए आपको है ना बरोबर उसका इंटीमेशन जाएगा आपको छोड़ के आप ये पता रहना भारतीय जनता पार्टी ये कोई भी कार्यक्रम नहीं करेगी आपको पूरा का पूरा सम्मान।
ये कार्यकर्ता ये ऐसे ऐसे जो काम कर रहे हैं, हम आपके साथ कंधे से कंधा मिला के लेना यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी को आने वाले टाइम में कॉर्पोरेशन इलेक्शन हम जिताना है और जिताएंगे उसके में जो समय दिए आप सबका आभार प्रकट करते हुए भारत माता की। भारतीय जनता पार्टी मोदी जी के नेतृत्व में, अमित शाह जी के नेतृत्व में, लक्ष्मण जी के नेतृत्व में तेलंगाना में एक बहुत अच्छा रोल अदा करने जा रही है। आने वाले दिनों में कॉर्पोरेशन इलेक्शन में भी भारतीय जनता पार्टी काफ़ी कैंडिडेटों को जिताएगी और नेक्स्ट फिर असेंबली इलेक्शन में भी भारतीय जनता पार्टी जीतकर तेलंगाना में भारतीय जनता पार्टी की गवर्नमेंट बनाएंगी बोलकर सारे तेलंगाना के पूरे जितने भी प्रजा है उनको एक आशा की किरण मोदी जी के नेतृत्व में, लक्ष्मण जी के नेतृत्व में वो एक आशा लेके यहाँ पे आने वाली गवर्नमेंट भारतीय जनता पार्टी की रहना बोल के इसे ये सारे आशाओं को देख कर तेलुगु देशम के मेरे जितने भी भाई लोग जो तेलुगु देशम में थे वो सारे के सारे कारवान असेंबली कॉन्स्टिट्यूंसी में आज भारतीय जनता पार्टी के सदस्यता लेकर भारतीय जनता पार्टी के परिवार का एक सदस्य बने हैं। उनके लिए मैं बहुत ही उनका आभार प्रकट करता हूं, उनको बधाई देता हूं। ऐसे ही बहुत सारे मजलिस के लोग भी है ना, आज मुस्लिम भैया भी है ना तेलुगु देशम भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइनिंग करें। ऐसे ही कांग्रेस के भी बहुत सारे कार्यकर्ता भारतीय जनता पार्टी में कारवाना असेंबली के आज भारतीय जनता पार्टी में ज्वाइनिंग करें। मैं सभी को एक कार्यकर्ता की हैसियत से अपन सब मिलकर कंधे से कंधा लगाकर आने वाले इलेक्शनों में यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी के कॉर्पोरेशन में हम अच्छे एक्सेस अब ज़्यादा से ज़्यादा मेजोरिटी से हम जिताएंगे कारवान कॉन्स्टिट्यूंसी में। इसका हमारा यही लक्ष्य है, ये लक्ष्य को हम साथ में लेके चल रहे हैं और आने वाले दिनों में भी हम लोग हमारे भारतीय जनता पार्टी का जो परिवार बढ़ते जा रहा है इस सारे परिवार को लेकर गली गली बस्ती बस्ती घूमेंगे, पदयात्राएँ करेंगे। जितनी भी जो पब्लिक की समस्या है वो पब्लिक की समस्याओं को हम है ना पूरा उनकी समस्याओं को जानेंगे, उनकी समस्याओं को दूर करेंगे। अगर उनके समस्याएं दूर नहीं हुई तो उसके लिए है ना आगे भी बहुत सारे हैं, उनके लिए हम है ना बहुत सारे कार्यक्रम करेंगे, ऑफिसरों से मिलेंगे, तरह तरह के उनके पूरे उनको सारी समस्याओं का समाधान करने की हम है ना पूरी कोशिश करेंगे। और ये जो परिवार जो लोग पार्टी में से हमारी पार्टी भारतीय जनता पार्टी में आए वो लोग बेझिझक होके हमारे साथ रहकर कंधे से कंधा लगाकर भारतीय जनता पार्टी में काम करके वो लोग है ना एक अच्छा रिजल्ट देंगे बोल के मैं उनसे भी आशा करते हुए इस समय दिया आपका आभार प्रकट करते हुए बोलो भारत माता की जय।